अस्सलाम, क्या हाल? ठीक ठाक है। हाँ जी, तो भाई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है हनान और आज मैं हूँ इकबाल टाउन और यहाँ पर मैं हूँ यासिर ब्रोस्ट। आपने सुना होगा, जैसे कि आप जानते हैं यासिर ब्रोस्ट बहुत ही फेमस है, इनका ब्रोस्ट और बाकी चीज़ें बहुत फेमस है। तो आज हम इनका किचन विजिट करेंगे और करेंगे आपके साथ शेयर, और आज इनका ब्रोस्ट हम टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे किस तरह का इनका ब्रोस्ट का टेस्ट है। और बाकी अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे अगर आपको पसंद है, और अपने फैमिली और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा शेयर। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट। हाँ जी, तो भाई अब हम इनके लाइव किचन में आ चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इनका लाइव किचन है। तो अब हम आपको सारा विज़िट करवाते हैं यहाँ पर। ये सबसे पहले इनका ये फ़िश काउंटर है, यहाँ पर ये सारी फ़िश लगी है और ये सारी फ़िश बना रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा यार, ये कौन कौन सी फ़िश है आपके पास? हमारे पास काला रोहू है, मसाले वाला, और काला रोहू है, ग्रिल वाला। अच्छा, पाम फिश है। अच्छा, ये काला रोहू है, ये काला रोहू है। ये तली जा रही है इस टाइप की, एक और ये, और ये भी सारा काला रोहू पड़ा हुआ है। ये काला रोहू है, पतला ग्रिल वाला है। अच्छा, वो वाला ग्रिल वाला है, ठीक हो। ये पाम फिश है। ये बाम फिश है, कराची वाली पाम फिश। कराची वाली बाम फिश। अच्छा जी, ठीक हो गया। तो फिश की क्या प्राइस है? ये 1100 रुपये के जी है। 1100 रुपये की केजी है। ग्रिल जड़ी है 1260 है। ग्रिल जोन से 1260 है, ग्रिल 1260। ठीक है, फिंगर फिश 1600 रुपये किलो। ठीक है। और पाम फिश जड़ी है फिंगर 1600 रुपये जी जी, और पाम 1300 रुपये। 1300 रुपये। तो ये देख सकते हैं आप, और इस टाइम ये बाम फिश कट की जा रही है, इसके बीच से ये कांटे निकाले जा रहे हैं। अच्छा, ये कांटे निकाल के आप सर्व करते हैं? हाँ बिल्कुल, ऐसे टक लगा के फिर फ्राई करते हैं ना, फिर अच्छी होती है। भाई वाह भाई वाह भाई, ये चीज़ ये भी फ्राई होगी? हाँ ये हाँ, क्या बात है। तो ये देख सकते हैं। इससे आगे आप देख सकते हैं ये बारबेक्यू का काउंटर लगा हुआ है। यहाँ पर ये सारा ये बारबेक्यू काउंटर है। यहाँ पर टिक्का। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। अच्छा यार बताओ, बारबेक्यू में आपके पास क्या क्या है? सर चिकन कबाब है, बीफ कबाब है, मटन कबाब, रेशमी कबाब, मलाई बोटी, कस्तूरी बोटी, चीज़ बोटी, लेग पीस, चेस्ट पीस, मटन बोटी, मटन चाप, ग्रिल फिश। और सबसे मज़ेदार? सबसे अच्छा मलाई बोटी भी अच्छी है। मलाई बोटी भी अच्छी है, और कस्तूरी बोटी भी, कस्तूरी? कस्तूरी बोटी अच्छा, बहुत अच्छी है। ये इस टाइम ये कबाब लगे हैं चिकन, हाँ जी, इसकी क्या प्राइस है? ये 160 रुपये का है। 160 रुपये का। और ये मलाई बोटी, इसकी क्या प्राइस है? ये 1200 रुपये की प्लेट है। 1200 रुपये की प्लेट है। और ये ग्रिल फिश, इसकी क्या प्राइस है? ये 1260। 1260। तो ये सारी ग्रिल फिश लगी है इस टाइम। वो मलाई बोटी है, वो कबाब है, और भी इनके पास बाकी सारी चीज़ें हैं। ये आगे अब सर्व होने लगे हैं कबाब। क्या बात है, जैसे देख सकते हैं आप, ये इन्होंने बंद गोभी रखे नीचे। हाँ जी, क्या बात है, क्या बहुत ही कमाल। ठीक है, 2 कबाब दे। और अब यहाँ पर इनका है ये कढ़ाई सेक्शन। तो यहाँ पर ये सारी कढ़ाई हो रही है। तो अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक ठाक? शर्माओ यार, हंसो ना, टेंशन ना लो, शर्माओ नहीं। अच्छा मुझे बताइए, कौन सी कढ़ाई रेडी हो रही है? ये चिकन की कढ़ाई रेडी हो रही है। चिकन कढ़ाई रेडी हो रही है, और इसकी क्या प्राइस है? इसकी प्राइस है 1300 रुपये। 1300 रुपये। अच्छा, और कौन सी कढ़ाई है आपके पास? हमारे पास मटन है। मटन है, और उसके अलावा देसी है। देसी है, ठीक होगा। और सबसे मज़ेदार जो सबसे चलती है आपकी मटन कढ़ाई, उसकी क्या प्राइस है? 2700 रुपया, ठीक हो गया। तो यार ये देख सकते हैं इस टाइम ये कढ़ाई रेडी है और एक कढ़ाई सेक्शन है। इसके बाद ये सालन वाला सेक्शन है, यहाँ पर ये सारे सालन वगैरह और हलीम वगैरह है, ठीक हो गया। और अगर आप यहाँ पर आ जाए तो यहाँ पर ये जो सा है ये, अगर हम बाहर आ जाए
तो ये इस टाइम जौन सा है यहाँ पर सज्जी, जी सर, ये सज्जी है, तो ये सज्जी रेडी हो रही है यहाँ चिकन पर। बलोची सब्जी, कौन सी? चिकन बलोची सब्जी, चिकन बलोची सज्जी। और इसकी प्राइस क्या है? 1250, 1250। 1260 मज़ेदार, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह मज़ेदार। मज़ेदार। और कौन सी है? यही है, ये यही चलती है। अच्छा, तो ये देख सकते हैं। अभी कितनी देर यहाँ पर फ्राई होगी? 10 मिनट यहाँ पर ही पकाई जाएगी इसी तरह। जी जी। ठीक हो गया। तो यार ये देख सकते हैं आप, यहाँ पर ये सब्जी रेडी हो रही है। अच्छा, तो भैया बन के हम अंदर किचन में आए हैं, जो अंदर जहाँ पर ब्रोस्ट रेडी हो रहा है, स्पेशल इनकी सबसे स्पेशल चीज़। तो ये ब्रोस्ट रेडी हो रहा है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो ये अभी चिकन को ये आप क्या लगा रहे हैं? ये सर इसको डस्टिंग कर रहे हैं। ठीक हो गया। इसके बाद ये तला जाएगा। जी जी, इसको फ्राई किया जाएगा। फ्राई किया जाएगा। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने सारा ये मैदा और बीच में जो इनके हैं पाउडर्स वो रखे हैं, और ये यहाँ पर इस तरह आ रहा है ब्रोस्ट। मैरिनेट हो गया। बहुत ही कमाल। तो ये इसको कितना टाइम लगेगा अभी फ्राई होने में? इसमें 10 मिनट तकरीबन लगती है। 10 मिनट तकरीबन लगेंगे। ठीक हो गया। इसकी जो मसाले मैरिनेट होती है अंदर तक करते हैं आप? ठीक हो गया। तो ये अब ट्राई करेंगे तो हमें पता चलेगा किस तरह का ब्रोस्ट है। और यहाँ पर इस टाइम फुल गर्मी है क्योंकि पीछे हांडियाँ पक रही है, ये बंद जगह है और फुल मुझे गर्मी लग रही है यहाँ पर। तो अभी आप फ्राई करते हैं तो आपको दिखाते हैं। अच्छा, तो भैया अब ये तलने के लिए आ गया। ये देख सकते हैं आप, ये ब्रोस्ट यहाँ पर ये तला जा रहा है, इसके अंदर डाली जा रहे हैं, और ये यहाँ पर अब ये ब्रोस्ट जो सा फ्राई होगा सारा। तो भाई की एक दफ़ा स्पीड चेक करें ज़रा, क्या कमाल की स्पीड है। अब यहाँ पर इसको 10 मिनट के लिए रखा जाएगा, उसके बाद रेडी। क्या बात। तो ये इन्होंने 20 सेकंड में मेरे ख्याल से सारा ब्रोस्ट डाल दिया। बीच में स्पीड चेक करें। हम पर काम भी इतना होता है कि आपकी स्पीड खुद ही जोर से ना फास्ट हो जाती है। तो ये अब ये तला जाएगा यहाँ पर ब्रोस्ट। अब इसको बंद कर दिया जाएगा ऊपर से। 2 मिनट के बाद बंद किया जाएगा। ठीक हो। हाँ जी, तो भैया अब ये जो ब्रोस्ट है ये फ्राई हो चुका है। ये ओपन किया जा रहा है। ये लें, हाय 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 हाय, क्या बात है। ये सारा ब्रोस्ट आ गया है, अच्छे से फुल फ्राई हो गया। ये देख सकते हैं। तो अब ये निकाला जाएगा। ये ज़रा इसका ऑयल वगैरह जो होता रहा तो उतनी देर तक हो जाएगा सारा खुश, फुल अच्छे से रेड हो। डाल के अभी आगे जो ऑर्डर्स वगैरह हो गए वहाँ पर चला जाएगा। क्या काम। हाँ जी, तो भाई हमारा यहाँ पर ब्रोस्ट आ चुका है, जिनका स्पेशल फेमस ब्रोस्ट है। ये देख सकते हैं आप, ये ब्रोस्ट हमारे सामने आ चुका है। इसमें उन्होंने ये फ्राइस दी है, ब्रोस्ट है, और साथ में ये 2 स्लाइस ब्रेड के हैं। तो दिखने में ऑर्गेनाइज अच्छा लग रहा है। अब ये करते हैं ट्राई। तो सबसे पहले फ्राइस कर लेते हैं। फ्राइस इनकी दिखने में ठीक लग रही है। फ्राइस नॉर्मल है, इतनी अच्छी नहीं है, नॉर्मल है। तो अभी ब्रोस्ट में 2 पीस हैं, एक ये चस्ट पीस है, ये देख सकते हैं आप, और दूसरा ये विंग पीस है। तो ब्रोस्ट की जो निशानी होती है अच्छे ब्रोस्ट की, सबसे पहले कि जो ऊपर वाली इसकी लेयर है वो फुल क्रंची होनी चाहिए। तो दिखने में ये फुल क्रंची लग रहा है, ये देख सकते हैं। तो ये ऊपर से हम पहले ट्राई करते हैं इसको। इसके ऊपर वाली जो
लेयर है वो क्रंची और मैरिनेट सी हुई है कि नहीं। अच्छा था, सी क्रंची है और जो मसाले वो भी सी मैरिनेट हुआ है। और ये देख सकते हैं आपके फ्रोजन सा अंदर से फुल जूसी है। ये देखिए जूस निकल रहा है इसके अंदर से, जो उसका अंदर के इसका मतलब कि जो मसाले हैं वो अंदर तक इन्होंने फिल किए हैं, तो अच्छे से फिलिंग हुई है मसाला। ये देख सकते हैं आप, तब ये ट्राई करते हैं और आपको पसंद इस तरह जो ब्रोस्ट का टेस्ट है वो ज़्यादा स्पाइसी नहीं है, नॉर्मल है, बट जो मसाले वो अंदर तक फिल हुए हैं और सॉफ्ट है। जो चिकन अंदर से बाइट से क्रंची है, अंदर से सॉफ्ट है और अच्छे से जो मसाले हैं वो मैरिनेट हुए हैं इसके अंदर और मज़ेदार है, अच्छा अप्रोच है। इसके बाद उन्होंने ये मायो दी है, मेरे हाथ वाली हो गए तो मायो ओपन हो गई। तो ये एक मायो के साथ भी चेक कर लेते हैं कि मायो के साथ इसका कैसा टेस्ट है। अगर आपको मायो पसंद है तो मायो के साथ इसका अच्छा टेस्ट है, बाकी बहुत मज़ेदार है। तो अगर आप भी आए तो ज़रूर ट्राई करें इनका प्रोडक्ट। बाकी आज की वीडियो को यहाँ पर एंड करते हैं। अगर आपको आज की वीडियो पसंद है तो मस्त लाइक और सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को करेगा लाइक और अपने दोस्त और फैमिली के साथ करेगा शेयर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।